छठा काम जो रमजान से पहले करने का है दुआओं की कसरत सिर्फ रमजान में नहीं आज ही से दुआओं की कसरत शुरू करो वकाल रबूनी अस्तजिब लकुम आपका रब कहता है मुझसे पुकारो मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआएं सिर्फ सुनता नहीं कबूल करता हूँ कितनी बड़ी बात है सिर्फ सुनता नहीं अस्तजिब लकुम मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करता हूं म वाले हैं का खुद अपना ऐलान है कि जब मेरा बंदा अपने हाथ उठा के मेरी तरफ फैला के मुझसे दुआ करता है मुझे हया आती है कि मैं खाली वापिस कर दूं आज से दुआओं की कसरत शुरू कर दीजिए हजरत अब्दुल्ला अब उमर रजी अल्लाह तुमा की रिवायत के अल्फाज हैं मन फुतेहत लहू अब दुआ फुतेहत लहू अबाब रहिए दुआ के दरवाजे खोल दिए गए उसके लिए अल्लाह की रहमत के दरवाजे खोल दिए गए कितना दिल लगता है हमारा दुआ में कभी तनाई में हमने लंबी दुआए की है कभी अल्लाह की इतनी मिन्नत अल्लाह के सामने इतना गिड़ गिड़ाए हैं जैसे हमारा मसला किसी के तो सामने फंस जाए तो उसके सामने मिन्नतें करते हैं, नहीं, की कसरत कीजिए और उसके साथ सातवां काम कि अपने अतराफ में गौर कीजिए जहां नादार और मुस्तकिन नजर आए अपने हाथ खोल दीजिए वो मुस्तक किसी भी शक्ल का हो उसे इलाज की जरूरत है उसके पास कुछ नहीं इलाज करवा दो अगर वो जक़ात का मुस्तक नहीं है अल्लाह ने आपको माल दिया जरूरी तो नहीं कि आप जकत दो आप सदका दो और अगर वो सदके का भी मुस्तक नहीं है वो रसूल अक्रम सलाम की आल में से है तो कितना बड़ा जुल्म है कि हम कहते हैं जी ये जकत नहीं ले सकते सदका नहीं ले सकते लिहाजा इनको मरने दो भूख आती है तो करने दो नहीं क्या जवाब दोगे कल इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर पूछ लिया मेरी खानदान का मेरी नस्ल का एक बच्चा तुम्हारे करीब में तुम्हारे पड़ोस में उसे इलाज की जरूरत थी खाने की जरूरत थी तुमने कहा जक़ात और उसका मुस्तक नहीं है तुम उसे हदिया नहीं दे सकते थे आपस में कितने कीमती हदिया एक दूसरे को देते हो उसे हदिया दो उसका मकान बहुत बुलंद है

अपने आमाल के अंदर नजर दौड़ाइए अतराफ के अंदर मसाजिद हैं उनके साथ उनकी जरूरियात हैं उनकी जरूरियात पूरी कीजिए मदारे से दीनिया हैं दूर दराज के बच्चे वहां पढ़ते हैं कभी पूछो उनसे क्या जरूरियात हैं इनकी मुझे पता है कि एक आदमी नहीं जरूरत पूरी कर सकता पूछ तो सकता है किस चीज की जरूरत है और फ्र इसके साथ उसका एक खास ताल्लुक और शगफ होना चाहिए कितने लोग हैं तो इस बुनियाद पर कि मदरसा ही है ठीक है बस उसको तो ज़रूरतमंदों की लिस्ट में नहीं समझते चाहिए तो ये था चाहिए तो ये था कि उम्मत मुसलिमा इस फर्ज को अपना फर्ज समझ के बग़ैर जक़ात और सदक़े के अपने माल से हदाया के जरिए मदारस का निज़ाम चलाती है ये अफसोस के साथ कह रहा हूं कि मदारिस खैराती इदारे नहीं है एक ये भी जहन में रखो मस्जिद खैराती इदारा नहीं है मेरी बात नहीं समझ रहे आप हमने आज क्या किया है इन दोनों को खैराती इदारा बना दिया ये अफसोस है या नहीं इस बात हजारों लोगों के बीच में हज़ारों लोगों के बीच में अगर उस मस्जिद की कोई ज़रूरत पेश आती है उसके उसके लिए लोगों ने कमेटियां बनाई हुई हैं पचास पचास सौ सौ रुपए आज के ज़माने में दो दो सौ तीन तीन सौ रुपए महीने के हैं और जो जो लेने वाला है बीस मरतबा दरवाजे पे जाता है सुबह जाता है जी शाम को आ जाओ शाम जाता है सुबह को आ जाओ बताओ ईमान से क्या हमने मस्जिदों को बकारी नहीं बना दिया फिर हम कहते हैं कि ऐसा ये जो जुमे के मसाजिद के अंदर वो दो आदमी चादर लेके घूम रहे अल्लाह की कसम अच्छा नहीं लगता नहीं अच्छा लगता, लेकिन क्या करें कि हमारे मुआशरे का मिजाज ये बन चुका है इनके दरवाजे पे जाके आप नहीं कहोगे और आप इनके पास से नहीं गुजरोगे तो इन्होंने खुद अपनी जेब को हाथ नहीं लगाना